ओह! ये स्पाइडरमैन तो देखो आगे की तरफ जा रहा है बंदूक लेके, लेकिन ये क्या करने के लिए जा रहा है? ओह! आगे तो देखो कितने सारे एनिमल है। देखो सारे को गोली कर रहा है। ओह! इस बंदूक से गोली कर दिया। अभी सारे को इस डंपर में उठा के लेके चले जाएंगे। ये सारे के सारे जख्मी हो गया है ना। ओह हो! चलो चलो चलो, इन सारों को इस डंपर में हम लोग लोड करते हैं। उसके बाद इन सारों को लेके चले जाएंगे और इस कैमल को भी ले लेते हैं। चलो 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 चलो। ओह देखो, ये तो एक हरिन है, इसको भी ले लेते हैं। चलो एक साथ लेके इन सारों को लेके चलेंगे। ओह डंपर तो बहुत ही बड़ा है, उसके कितने सारे पहिए हैं। ओह चलो चलो चलो, एक साथ सबको ले जगह लेके चलते हैं। एक साथ सबको लोड करते हैं डंपर में। ये देखो डंपर में तो लोड हो गया है। देखो अभी डंपर तो जा रहा है। चलो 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 चलो, इसको लगे जाके ठीक जगह पे जाके रख देंगे और बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ओह गुड मॉर्निंग दोस्तों। ये देखो, ये तो पप्पू और ये गप्पू दोनों ही यहाँ पे बैठे बैठे देखो, ये साढ़े के साढ़े तो नींबू खा रहा है और इसके पास तो छोटा भी और इसके पास तो स्माइल का रहा है। ओहो हो, ये देखो पड़ोसी का लड़का यहाँ पे बॉल खेल रहा है इस गुड्डू के पास, गुड्डू के साथ दोनों एक साथ बॉल खेल रहा है। और यहाँ पे देखो गुड्डू, यहाँ पे देखो ये तो अपील खा रहा है ना, लेकिन ये शेर यहाँ पे क्या कर रहा है? ओहो, ये हरिन का तो शिकार करने के लिए जाने वाला है। वो देखो आगे की तरफ जा रहा है, इसको तो सबक सीखना पड़ेगा और उसको तो बचाना पड़ेगा। चलो पप्पू को इस हथियार से लेके उस शेर को वहाँ से मार के भगाते हैं। देखो इसको हमने तो मारा और मारते हैं और मारते हैं। देखो हरिन को तो हमने बचा लिया है। थैंक यू, तुम्हारा तो ये हथियार के लिए इसको बचा लिया हमने, तुम तो अभी बच चुके हो। देखो यहाँ पे तीन तीन सहेली यहाँ पे ड्रैगन बली पड़ी, टीचर और बारबीकल तीनों यहाँ पे बैठ के बातें कर रहा है ना। ओहो कितने सारे बातें कर रहे हैं। वहाँ पे देखो पप्पू और गप्पू के मम्मी यहाँ पे तो खाना बना रहा है। बहुत ही अच्छा, बहुत स्वादिष्ट खाना बनाना ना पप्पू और गप्पू के लिए। वो यहाँ पे देखो गुड्डू का तो हेलीकॉप्टर बहुत ही सुंदर है। चलो इस हेलीकॉप्टर को एक बार चला कर देखते हैं। बूम, देखो ये तो अभी ऊपर की तरफ उड़ने लग गया है हेलीकॉप्टर। यहाँ पे आके पप्पू के पास आके लैंड हो गया। बहुत शानदार है। देखो कितने सारे खिलौने थे ना। वो यहाँ पे देखो, ये तो ढोलक बजने वाली बिल्ली। देखो ये तो कितना शानदार ढोलक बजाती है। ढोलक बजाओ ढोलक बजाओ। देखो कितना शानदार और तेज़ी से ढोलक बजा रहा है ना। देखो बहुत ही अच्छा है और इसका घर तो बहुत ही सुंदर है। इस घर के पास तो देखो एक योलो वाला हेलीकॉप्टर है। चलो इसको एक बार उड़ाते हैं। देखो किस तरह से ये उड़ रहा है। ये तो हेलीकॉप्टर है, बहुत ही सुंदर है। देखो कितना ऊपर से उड़ रहा है और बहुत तेज़ी से पंखा भी घूम रहा है ना। हेलीकॉप्टर तो बहुत ही अच्छा है। देखो किस तरह से उड़ के यहाँ पे आके लैंड होगा। ये लैंड होगा गप्पू के पास। ये देखो गप्पू के पास आके लैंड हो गया। बहुत ही अच्छा है। ओहो हो, वो ये तो ये और एक हेलीकॉप्टर है। देखो इस घर के सामने, इसको भी एक बार उड़ाते हैं। देखो किस तरह से ये उड़ रहा है। देखो बहुत ही शानदार है ना। ये देखो यहाँ से तो इधर, उधर से तो उधर हो रहा है। बहुत ही अच्छा हेलीकॉप्टर है। देखो कितना शानदार और तेज़ी से उड़ रहा है ना। चलो इसको भी यहाँ पे लैंड करवाते हैं। चलो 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 चलो, ये देखो यहाँ पे आके ये लैंड हो गया। बहुत ही अच्छा है पप्पू गप्पू। देखो तुम्हारे पास तो तीन तीन हेलीकॉप्टर हो गया है। बहुत ही शानदार है। ओहो ड्रैगन पे तो ढोलक बजाने बिल्ली के पास घर है, दो दो घर है। ओह देखो यहाँ पे तो एक बहुत अच्छा मारुति कार है। इस लैडर के ऊपर से कौन है? ये तो हॉल के यहाँ पे बैठे बैठे ये क्या कर रहा है? इसको मारुति कार तो बहुत ही शानदार है, लेकिन ये यहाँ पे बैठ के क्या देख रहा है? ओहो चलो देखते हैं। वो जेसीबी तो यहाँ पे काम कर रहा है ना, इसी को तो ये देख रहा है। जेसीबी तो यहाँ पे बालू खुदाई कर रहा है और ट्रक में लोड कर रहा है। जेसीबी तो बहुत ताकतवर होता है ना। जेसीबी देखो किस तरह से बालू को लोड कर रहा है। देखो, ओहो हो, देखो यहाँ से तो और भी ज़्यादा बालू को लेना पड़ेगा। देखो किस तरह से यहाँ पे बालू को लोड किया जाता है। देखो ये देखो कितना सारा बालू को ले रहा है और लेके यहाँ पे लोड कर रहा है। बहुत ही अच्छा। देखो किस तरह से बालू को लोड कर रहा है। ये देखो जेसीबी ने फिर से उठाया। इसको तो पूरा का पूरा ट्रक ही भर देगा ये जल्दी जल्दी। जेसीबी तो बहुत ताकतवर होता है ना, इसलिए तो इतना सारा काम कर पाता है। बहुत ही अच्छा। देखो जेसीबी तो बहुत ही शानदार है। देखो ट्रक को तो यहाँ पे भर दिया। जेसीबी तुम बहुत ही अच्छे हो। देखो ट्रक को तो यहाँ पे लोड होके तो आगे की तरफ जा रहा है। लोड तो ओ देखो सामने का पहिया तो चक चुका है। देखो फिर भी जा रहा है। ओहो हो, इसको तो ठीक करना पड़ेगा। चलो इसको नीचे उतार देते। ये देखो पहिए को हमने नीचे उतार दिया। चलो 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 चलो, इसको लेके चलते हैं। इस पेड़ के सामने से नहीं, पेड़ से तो टक्कर हो जाएगा। इसके साइड से चलो। देखो किस तरह से साइड से होके ये जा रहा है। ये देखो फिर से यहाँ पे पहिया आगे की तरफ उठ चुका है। चलो चलो चलो, ये देखो ये ट्रक भी चला गया। ये पेड़ तो बहुत ही खूबसूरत है। देखिए ये तो बड़ा वाला डंपर है। ये बड़ा वाला डंपर यहाँ पे क्या कर रहा है? इसको पीछे की तरफ आ रहा है। ओहो हो, देखो यहाँ पे आके खड़ा हो गया।
ओ यहाँ पे देखो सारे के सारे सुपर हीरो एनिमल के ऊपर बैठे हुआ है ना। हॉल्क, थानोस, आयरन मैन, सुपरमैन, ओहो हो, इस कैप्टन अमेरिका, थॉर और स्पाइडरमैन भी है। चलो एक एक करके इन सारों को लोड करके ऊपर की तरफ लेके चलते। ये देखो, ये तो यहाँ पे डंपर के ऊपर बैठ चुका है। ये तो दूसरा वाला भी यहाँ पे देखो डंपर के ऊपर बैठ चुका है। ओहो हो, अभी ये हॉल को भी यहाँ से लेके इस गोंडर के पीठ में बैठा था ना, इसको भी यहाँ पे देखो, इसको भी हमने लोड कर दिया। और देखो इस कैप्टन अमेरिका भी यहाँ पे लोड कर दिया जेबीर के ऊपर, बहुत ही शानदार है। और भी देखो यहाँ पे तो थैनोस है जो कि हेलीपैड के ऊपर बैठा हुआ है ना, देखो इसको भी हमने लोड कर दिया है। और देखो एंडमैन को भी हमने लोड कर दिया, बहुत ही अच्छा है। और देखते हैं और क्या है यहाँ पे। ओ देखो ये तो थॉर है, देखो लायन के पीठ के ऊपर बैठा था ना, देखो यहाँ पे ये बैठ चुका है, बहुत ही अच्छा है। देखो इसको यहाँ पे रखते हैं। और इस देखो इस स्पाइडरमैन को, इसको भी लेके हम यहाँ पे रख देते हैं, बहुत ही अच्छा है। और भी देखते हैं और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कौन है देखते हैं। ओ देखो ये भी तो स्पाइडरमैन है, काव के ऊपर बैठा था, गाय के ऊपर, इसको भी हमने यहाँ पे लोड कर दिया। देखो सारे के सारे बड़ा डंपर यहाँ पे पूरा का पूरा लोड हो चुका है। चलो इसको लेके चलते हैं। देखो डंपर तो बहुत ताकतवर है ना, इसीलिए तो सारे के सारे सुपर हीरो जंगली जानवर को लेके जा रहा है डंपर, बहुत ही अच्छा। चले जाओ चले जाओ चले जाओ, हाँ जल्दी जल्दी चले जाओ, बहुत ही अच्छी तरीके से चले गए। ओह ये क्या है, ये तो एक जीप कार है, इसको तो मारुति कार भी बोलता है ना। देखो बालू के ऊपर से उड़ रहा है। वो देखो पाप्पू कप्पू के हेलीकॉप्टर के सामने से जा रहा है ना, देखो किस तरह से जा रहा है, बहुत ही शानदार है ये मारुति कार तो बहुत ही शानदार है। देखो गिर मत जाना गिर मत जाना, देखो किस तरह से ये, ओहो इसका पहिया तो बहुत ही बड़ा है ना, इसलिए तो ये इस तरह से भी जा रहा है। देखो यहाँ से ये चला गया, बहुत ही अच्छा है। और देखते हैं, ओ ये तो एक टोटो है, टोटो भी देखो इस तरफ से आ रहा है, बहुत ही अच्छा है। देखो कितना शानदार है ना टोटो, टोटो तो बहुत ही खूबसूरत है। देखो किस तरह से ये टोटो इधर की तरफ आ रहा है बालू के ऊपर से, यहाँ से गिर मत जाना। ये देखो यहाँ से तो ये आ रहा है, आके यहाँ पे गिर मत जाना। ये देखो गिर गया टोटो, बहुत ही शानदार तरीके से फिर से ये उठ चुका है। और भी इसको लेके चलते हैं, देखो किस तरह से जा रहा है, बहुत ही अच्छा। देखो ये टोटो भी चला गया। ओहो हो, यहाँ पे कौन है, देखो सारे के सारे जंगली जानवर को तो हमने डंपर में भेज दिया था, लेकिन यहाँ से भाग के आ गया है। चलो इन सारों को यहाँ पे ठीक करना पड़ेगा। सबसे पहले किसी को बुलाते हैं। ये तो स्पाइडरमैन आ चुका है, स्पाइडरमैन देखो अभी गोली करके सबको मारेगा। देखो किस तरह से यहाँ पे जा रहा है स्पाइडरमैन, और देखो गोली भी मार रहा है। एक एक करके सारे को मारूंगा और सबको यहाँ पे ठीक कर दूंगा। देखो देखो यहाँ पे इसको यहाँ पे उठा के इसको मारते हैं। देखो देखो स्पाइडरमैन इस शेर को भी मार रहा है। देखो ये देखो इसको तो मार के पलट दिया। इस गंडे को भी मारते हैं। ये देखो गंडे को भी हमने मारा। उसके बाद इस गाय को भी मारते हैं, और इस कैमल को भी मारते हैं, और इस लायन को भी मारते हैं। देखो और इस हरिन को भी मारते हैं। देखो हमने तो सारे के सारे को मार दिया है। अभी तो इन सारों को एक साथ लेके चले जाएंगे। ये सारे तो सारे घायल हो चुका है ना, इन सारों को लेके हम जंगल में लेके चले जाएंगे। ये देखो छोटा वाला डंपर आ चुका है, इसका तो बहुत सारा पहिया है। इन सारों को एक साथ यहाँ पे इकट्ठा करते हैं। चलो सबसे पहले इस शेर को, इसके बाद इस हाथी को, एलिफेंट है ना, इसके बाद इस गंडे को भी, और उसके बाद इस शेर को भी लेते हैं, और इस गाय को भी यहाँ पे लेते हैं। ओ देखो बहुत ही अच्छा है ना। ओ देखो कैमल को भी हमको इसके ऊपर रख देते हैं, और इस हरिन को भी हम लोड कर लेते हैं। एक साथ लोड करके हम लोग इसको लेके सेफ जगह पे जाके रख देंगे, जहाँ से वो लोग भाग के आ नहीं पाए। देखो डंपर के ऊपर हमने तो लोड कर दिया है सारे के सारे को। अभी ये डंपर तो आगे की तरफ चलने वाला है। देखो किस तरह से डंपर जा रहा है आगे की तरफ, बहुत ही शानदार और तेज़ी से जा रहा है ना, बहुत ही शानदार तरीके से। चले जाओ चले जाओ चले जाओ चले जाओ। ये देखो यहाँ पे आ चुका है। अभी इसका पीछे को घुमाना पड़ेगा, उसके बाद इस घर में इन सारों को रख देता हूँ। चलो चलो अनलोड करते हैं। देखो डंपर तो अनलोड कर रहा है, सबको अनलोड कर दिया है, बहुत शानदार है। अभी यहाँ पे एक गेट लगा देता हूँ, यहाँ से ये भाग नहीं पाएगा, इसके अंदर ही रहेगा। डंपर से तो हमने इस साड़े को यहाँ पे ठिकाने लगा दिया है। देखो डंपर तुम बहुत ही अच्छे हो। चलो इस डंपर को लेके चलते हैं। देखो किस तरह से डंपर जा रहा है। डंपर तुम चलो चलो चलो, तुम्हारा काम तो आज हो गया है, तुम अभी घर चले जाओ। तुम डंपर डंपर तुम तो बहुत ही अच्छे हो। देखो डंपर भी यहाँ से चला गया, छोटा वाला डंपर, बहुत ही अच्छा। यहाँ पे देखो हॉल्क अभी भी यहाँ पे बैठे बैठे सब कुछ देख रहा है। ढोलक बजनी बिल्ली अभी भी ढोलक बजा रहा है। पप्पू और गप्पू इन सारे खिलौने से तो बहुत सारा खुश है। उनको तो 3 दिन हेलीकॉप्टर भी मिला है ना, और खा भी रहा है, उसका हथियार भी बहुत अच्छा है। आज का वीडियो मुझे बहुत पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना। बहुत अच्छे।